بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان ایمان، آج مارچ 1983 کی 11 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الواقعہ کی آیت 57 سے ہو رہا ہے. 56/57. سابقہ آیات میں دو باتیں سامنے آئی تھیں نمایاں طور پر. ایک تو یہ کہا گیا تھا کہ جہنم کی زندگی یا جہنم میں جانے والے وہ لوگ ہیں جو دوسروں کی محنت کو سلب کر کے ایش اڑاتے ہیں، مترفین، دوسروں کی محنت کو ایکسپلائٹ کر کے، دوسروں کی محنت کی کمائی کا ایش اڑانے والے. سرمایہ داری کا پورا نظام اس میں آ جاتا ہے، یہ جہنم والے. ان سے جب کہا جاتا تھا کہ یہ جو کچھ تم کر رہے ہو یہ تو بہت بڑا جرم ہے انسانیت کا، اس کا نتیجہ تباہی ہوگا، وہ کہتے تھے کہ ہماری زندگی تم دیکھو، یہ جہنم کی زندگی ہے، ہر قسم کی آسائشیں، آرائشیں، سامان ذکر و نوش، ہر قسم کی زندگی کے ساز و سامان ہمیں حاصل ہیں، ان سے اس سے اور بہتر زندگی کیا ہو سکتی ہے؟ اور وہ کون ہے جو ہم پہ گرفت کرے، مواخذہ کرے؟ اگر کوئی چیز خلاف قانون بھی ہوتی ہے تو اس کے لیے ہمارے پاس انتظامات ہیں، یا تو ہم وہ قانون ہی بدل دیتے ہیں، اور اگر ایسا نہ ہو تو پھر ہمارا انتظام ایسا ہے کہ ہم گرفتاری نہ ہوں، پکڑے ہی نہ جائیں، مواخذہ ہی کچھ نہ ہو، پولیس سے لے کے سپریم کورٹ تک ہمارے انتظامات موجود ہیں، ہمیں کوئی نہیں پکڑ سکتا. ان سے کہا گیا تھا کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ تک ختم نہیں ہو جاتا، حتیٰ کہ تمہاری اس زندگی تک ہی ختم نہیں ہو جاتا، زندگی آگے چلتی ہے، اور جو کچھ یہاں کیا جاتا ہے اس کے نتائج سامنے آ کر رہتے ہیں، خواہ اس زندگی میں سامنے آئیں یا اس کے بعد کی زندگی میں سامنے آئیں. یہ جو یہ زندگی اور وہ زندگی میں نے عرض کیا تھا نا کہ یہ ہم نے ہی تفریق کر دی ہے، قرآن تو اس کی کنٹینیوٹی، اس کے تسلسل کا قائل ہے کہ زندگی تو مسلسل چلتی ہے، پہلے یہ ذرا باغ کی باڑھ سے باہر ہوتی ہے ندی، اس کے بعد یہ باڑھ کے اندر آ جاتی ہے، ندی تو اسی طرح سے رواں دواں آگے چلتی ہے، اپنے اعمال کے اثرات ساتھ لیے ہوئے اور ان کے نتائج، خواہ یہاں وہ برآمد ہوں یا اس کے بعد برآمد ہوں، اس کی گرفت سے تم کہیں باہر جا نہیں سکتے. اور اس پہ ان کا اعتراض تھا کہ ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں، انسان مر جاتا ہے، ہڈیاں بوسیدہ ہو جاتی ہیں، جسم اس کا جو ہے راکھ میں، خاک میں مل جاتا ہے، تو اس کے بعد پھر کہاں کی زندگی اور کہاں کا پیدا ہونا؟ یہ مقامات جو ہیں اسے ماوراء الطبیعات کہتے ہیں، یہ جو فزیکل دنیا ہے، مادی دنیا ہے، اس سے ماوراء جو چیزیں ہیں ان کا سمجھنا مشکل ہوتا ہے، اور قرآن ان کو یا تو تمثیلاً سمجھاتا ہے، اور اس تمثیل میں وہ اس مادی دنیا، اسی محسوس دنیا کے پیکروں کی گفتگو کرتا ہے، اور اس سے وہ نتیجہ برآمد کراتا ہے کہ سوچ سمجھ سے کام لو، کیا اس سے یہ نتیجہ نہیں نکلتا؟ یعنی وہ یہ تو نہیں ہے کہ وہ دکھا دے تمہیں کہ یہ دیکھو مرنے کے بعد کی یہ زندگی ہے، وہاں سے کسی کو لوٹا کے لے آئے اور کہے کہ لو پوچھ لو اس سے کہ وہ ہے زندگی یا نہیں، یہ تو ہے نہیں. تو اسے سمجھانے کا یہی طریقہ ہے کہ یہاں کی ایسی چیزیں جن کے متعلق پہلے کہا جائے کہ ذرا تم اپنی عقل و فکر کی روح سے سمجھاؤ تو صحیح کہ یہ کیسا ہوتا ہے. اگر اسی چیز کے متعلق تم کہہ سکو کہ ہے تو واقعہ یہ، لیکن ہم بتا نہیں سکتے کہ یہ کیسے ہوتا ہے، تو کہو تو پھر ٹھیک ہے نا،
ये एतराज तो बात नहीं ना कि क्योंकि हमारी समझ में नहीं आ सकती बात और तुम अकली तौर पे हमें समझा नहीं सकते, इस वास्ते हम इसके वजूद से इनकार करते हैं। और पहली चीज उसके लिए उसने ये कही कि नहनो खलकनाकुम फलाउला तुसद्दिकून, मौजूदा जिंदगी जो तुम्हारी है, तुम जो एक इंसानी पैकर में हो, इंसान हो, मौजूद हो, इसे तो तुम मानते हो ना कि तुम मौजूद हो। जरा गौर तो करो कि ये तुम किस तरह से मौजूद हुए। अफराए तुम मा तुम नून अंतुम तखलकूना हु अम नहनुल खालिकून, कहा ये जिंदगी की इब्तदा जो हुई, ये बच्चे की पैदाइश को ले लीजिए, वो कहा कि वो सोचो तो सही, ये मादा तौलीद जो है उसमें करोड़ों की तादाद में ये जरसूम में या सेल्स होते हैं, एक सेल नर का एक मादा का उसके इख्तलात से इब्तदा होती है। वो इतने छोटे होते हैं कि खुर्दबीन के सिवा देखे भी नहीं जा सकते। कहा क्या तुम समझा सकते हो कि ये इतने ऐसे सेल जो हैं उनसे इस तरीक से जो बच्चा पहले रहम मादर के अंदर बनता है, परवरिश पाता है, वो अंदर उस रहम के अंदर जो बिल्कुल यानी चारों तरफ से वो एक बंद वो वारा सा होता है, उसमें बाहर की दुनिया की कोई चीज नहीं होती। बच्चा सांस लेता है, बढ़ता है, फूलता है, फलता है, उसका दिल धड़कता है, दिल धड़कन का तो डॉक्टर बाहर से मुआयना करता चला जाता है हर चीज के मुतल्लिक। वो कहा कभी समझा सकते हो तुम, अगर ये सामने तुम्हारे बच्चा पैदा ना हो या इस तरह से तुम्हारी इलम में ये बात ना हो, तुम महसूस ना इस करो कि यूं होता है, तो समझा सकते हो तुम। और कहा कि इससे भी पीछे चले जाओ, उन जरसूमों में तो फिर भी जिंदगी होती है, ये जिंदगी कहां से आ गई? और ये वो मकाम है कि वो 1300 साल का पहले का बदू ही नहीं, 1300-1400 साल के बाद का आज का बुलंद तरीन साइंटिस्ट भी इस मुकाम पे महवे हैरत होता है। तो कहते हैं कि ये चीज जो है ये ना समझ में आ सकती है ना समझाई जा सकती है कि जिंदगी कैसे आ गई। ये मादा, ये मैटर इन एनिमेट है जिसमें जिंदगी नहीं होती, उसके अंदर जिंदगी कैसे आ गई, कहां से आ गई, कैसे पैदा हो गई? साइंस और साइंटिस्ट इस मुकाम पे उसी तरह महवे हैरत है जिस तरह से कि पहला इंसान या दौरे जाहिलियत का इंसान था। अकल इंसानी इस उकदे को वाह नहीं कर सकी, कर नहीं सकती। अभी पिछले महीने का ही वो टाइम यानी रीडर जस्ट था गालबन, उसमें फिर साइंसदान जमा होके उन्होंने ये कहा कि साइंस जिंदगी पैदा नहीं कर सकती, कोई तरीका ऐसा नहीं कि हम लाइफ को पैदा कर दें। लाइफ किस तरह से वजूद में आ गई हम नहीं कह सकते। तो सलीमान ने तो लिमिटेशन तो साइंस में ये कहा है कि ये उकदा ऐसा है कि वो जो आखिरी इंसान है हम उसी के ऊपर छोड़ते हैं कि शायद वो कुछ बता सके, हम तो कुछ नहीं बता सकते, वो आखिरी इंसान भी बता नहीं सकेगा जिंदगी कैसे पैदा हो गई, कहां से आ गई। ये जिंदगी की नमूद है जिसे हम ये इंसान का पैकर ये जिसमें इंसानी कहते हैं, जिंदगी ने अपने मजहर के लिए एक पैकर तलाश लिया हुआ है। ये जिंदगी नहीं है, ये जिंदगी जो है इसके अंदर वो कहां से आ गई इसे कोई जहनी तरक्की साइंस के इंकशाफात इसे कुछ कोई हल नहीं कर सका ना इसका कोई जवाब दे सका। कहा ये बताओ तुम कि ये जो इस जरसूमा अवली में जिंदगी आई और फिर उस जरसूमे से एक रहम मादर के अंदर इस अंदाज से एक बच्चा बना कि उसकी वहां नशो नमा भी हो रही है, गजा भी मिल रही है, सांस भी ले रहा है, दिल भी धड़क रहा है, परवरिश पाता चला जाता है, हर चीज बनती चली जाती है। एक आर्टिकल और आया है, आ रहा है आजकल भी ब्रेन के ऊपर वो आर्टिकल आ रहा है, दांतों में उंगली दबाए हुए साइंटिस्ट बैठे हुए हैं
सिर्फ एक अकेले ब्रेन की दिमाग की जो साख्त है उसके मुतल्लिक जो तज्जिये कर रहे हैं सर कि ये किस तरह से काम कर रहा है। तो कुरान करीम ने उस दौर के बद्दू को बात समझाई जो आज के साइंटिस्ट से भी वही दलील दी जा सकती है कि बताओ जिंदगी तुम्हारी पैदा करता है या खुदा की पैदा करता है। वो तो एक तरफ मैंने कहा है ना कि आइंस्टाइन भी नहीं कह सकता कि ये हमारी पैदा करता है। तो कहा कि ये तुम मानते हो, इस पे तो तुम्हें ना हैरत होती है ना इससे तुम इनकार करते हो कि ये कैसे वजूद में आ गई या ये हो नहीं सकता। ये तो तुम नहीं कहते क्योंकि ये तुम्हारे सामने है। और इसी से अगर हम बात ये आगे चलाएं कि वो जिसने जिंदगी की इब्तदा की थी वही जिसे तुम कहते हो कि मरने के बाद की जिंदगी, उसके लिए मुश्किल क्या है? ये नहनु कद्दरना बैनकुम अल-मौत व मा नहनु बिमस्बूकीना अला अन नुबद्दिल अमसालकुम, क्या बात है, व नुनशिअकुम फी मा ला तालमून। ये हमारे बनाए हुए कवानीन हैं जिसकी रूह से ये तुम्हारे जिस्म की मशीनरी इस तरह से चलती रहती है और फिर चलते चलते उन्हीं कवानीन के ताबिया एक दिन इसकी नकलो हरकत खत्म हो जाती है, ये मरता है ये जिस्म इंसानी। कहा कि ये हमारे लिए क्या मुश्किल है, नुबद्दिला अमसालकुम, क्या बात है। यही कह रहे हो ना कि ये हमारा जिस्म गल सड़ जाता है तो फिर जिंदा होना क्या हुआ। लगे क्या मुश्किल है हमारे लिए कि ये दोबारा जो पैकर है इसकी जगह कोई दूसरा पैकर ले आए, ये भी तो हमारे ही कवानीन का पैदा करता पैकर है ना। इस पैकर के गल सड़ जाने के ऊपर तुम कहते हो कि जिंदगी खत्म हो गई, आगे नहीं चलती। पैकर और जिंदगी का क्या ताल्लुक? जिंदगी तो उस वक्त भी मौजूद थी जब तुम्हारा ये पैकर मौजूद नहीं था। बदलना अमसाला तुम, ये तुम्हारे पैकर जो हैं जिनको तुमने समझा है कि असल हयात यही है, ये ना रहे तो जिंदगी खत्म हो जाए, इन पैकर को बदल के जिंदगी को इसी तरह से आगे चलाना हमारे लिए दुश्वार क्या है। वनुनशिअकुम फी मा ला तालमून, और फिर तुम्हें वो पैकर अता करें या वो जिंदगी अता करें कि जिसे तुम आज अपनी इल्मी सतह पर समझ नहीं सकते। बड़ी चीज कही है सर, हयात आखरत उसका वजूद बरहक है। और दलील है ये कि वो इब्तदा जिसने की है जिंदगी की, गैर जानदार मादा के अंदर जिंदगी की इब्तदा की है जिसने, और वो जरसूमा है लाइफ का, और उसके बाद वो तुम्हारे पैकर में आई है लाइफ। उसके बाद दुश्वार क्या है कि वो एक नए पैकर के अंदर जिंदगी आए। लेकिन ये चीज जो है तुम्हारी इल्म की गिरफ्त में नहीं आ सकती, जिस तरह से कि पहली बात जो थी कि नथिंगनेस जो थी, अदम जो था, उससे ये वजूद कैसे आ गया, ये बात भी तुम्हारे इल्म की गिरफ्त में नहीं आ सकती, ना आई है ना आएगी, इस वक्त तक भी नहीं आई, आ भी नहीं सकेगी। तो कहने लगे कि तुम इनकार इसलिए करते हो कि इसके बाद की जिंदगी हमारे इल्म की गिरफ्त में नहीं आ रही। वो तुम्हारे इल्म की गिरफ्त में तो मौजूदा जिंदगी भी नहीं आ रही, इससे इनकार क्यों नहीं करते? कितनी सती है तुम्हारी फिक्र कि चूंकि ये महसूस शक्ल में तुम्हारे सामने चलता फिरता इंसान है, तुम खुद भी एक महसूस हो, उसका तो इकरार तुम करते हो। और उसी बुनियाद के ऊपर जब तुमसे कहा जाता है कि ये भी तो नथिंगनेस से वजूद में आई है, अदम से वजूद में आई है, जिंदगी तो थी नहीं पहले, वजूद में आई है, लाई गई है, किसी ने इस जिंदगी को इस वजूद में वजूद की शक्ल अता की है, इसको तो तुम तस्लीम करते हो। और इल्म तुम्हारा इसकी इल्म की गिरफ्त में ये बात तुम्हारे आ नहीं रही कि ये कैसे हो गया, लेकिन इसके बावजूद इससे तुम इनकार नहीं करते। और इसी बिना पे अगर कहा जाए कि साहब ये इसी तरह से जिंदगी आगे चलेगी, इससे इनकार करते हो तुम, कहा सोचो तो सही क्या दलील कुरान देता है। वलकद अलिम तुम नशा तल ऊला
فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ, یہ پہلی زندگی جو ہے یہ تو تمہاری علم کی گرفت میں آ گئی کہ یہ ہے موجود, چلتا پھرتا مادی انسان, یہ تو تمہاری گرفت میں آ گئی, لیکن وہ تو نہیں آئی کہ یہ زندگی بنی کس طرح, آئی کس طرح, وجود میں کیسے آئی, یہ تو تمہاری علم کے اندر نہیں آئی. تو تمہارے علم کی تو حد اتنی ہے صرف, تو اس قدر محدود علم کی بنا پر اتنی بڑی حقیقت سے انکار کر جانا کہ نہیں صاحب ہم مانتے ہی نہیں ہیں, اس کو بھی نہ مانو, اس سے تم انکار نہیں کرتے, اس کو تم تسلیم نہیں کرتے, حالانکہ یہ تو ایک ہی حقیقت کی دو شکلیں ہیں. تو اس سے بات تم سمجھتے کیوں نہیں ہو کہ یہ ناممکن نہیں ہے زندگی کا اسی طرح آگے چلنا, اتنا تو کم از کم مانو نا کہ یہ ناممکن نہیں ہے, اور ممکن بنائے گا وہ جس نے یہ ممکن بنایا ہے, غیر جاندار مادہ کے اندر زندگی کی نمود جس نے یہ ممکن بنا دیا ہے وہ اس کو بھی ممکن بنا دے گا, پیکر ہی بدلے گا, اور اس پیکر کے مٹنے سے, گال سٹ جانے سے تم اس نتیجے پہ پہنچے ہو کہ زندگی نہیں ہے. زندگی اور اس پیکر کے کو الگ الگ کر کے بتانا یہ ہے قرآن کا اعجاز. زندگی ہمارے جسم کی پیدا کردہ نہیں ہے, ہمارا جسم زندگی کا پیدا کردہ ہے, وہ جرثومہ جو تھا وہ زندگی کا پیکر تھا جس سے یہ انسانی بچہ کا وجود آیا, وجود عمل میں آیا ہے, ابتدا ہوئی ہے, اس میں زندگی تھی. یہ زندگی ہے جو اتنا بڑھ کے اس پیکر کے اندر آئی ہے, وہ زندگی کہاں سے آئی؟ تمہارے علم میں بات یہ نہیں آتی, اس کے باوجود تم اس سے انکار نہیں کرتے کہ ہاں صاحب تھی زندگی. کہنے لگا اسی سے پھر آگے چلو, اس سے کیسے انکار کر سکتے ہو؟ اب اور مثال دی, اور اگلی مثال جو ہے قرآن میں عام طور پر مکافات عمل کے لیے بھی کھیتی کی مثال دیتا ہے قرآن, اور وہ جو بات تھی نا کہ دوسروں کی محنت کی کمائی پہ عیش کرانے والے, اس زمانے میں یہ انڈسٹریز تو ابھی ہوتی نہیں تھی جو کارخانے کی مثال دی جاتی, یہ زمین ہی کی مثال دی جا سکتی تھی, کھیتی کی مثال دی جا سکتی تھی, یہ جسے مزارعت کہتے ہیں نا. قرآن نے یہ پہلے کہا کہ یہ زمین تمہاری ملکیت کیسے ہو سکتی ہے, پہلی چیز یہ ہے, یعنی کسی بنیاد پہ بھی یہ ملکیت نہیں ہو سکتی, تمہارے پیدا ہونے سے پہلے یہ موجود تھی, اور وہ جو بات تھی نا کہ دوسروں کی محنت کی کمائی پہ عیش کرانے والے, اس زمانے میں یہ انڈسٹریز تو ابھی ہوتی نہیں تھی جو کارخانے کی مثال دی جاتی, یہ زمین ہی کی مثال دی جا سکتی تھی, کھیتی کی مثال دی جا سکتی تھی, یہ جسے مزارعت کہتے ہیں نا. قرآن نے یہ پہلے کہا کہ یہ زمین تمہاری ملکیت کیسے ہو سکتی ہے, پہلی چیز یہ ہے, یعنی کسی بنیاد پہ بھی یہ ملکیت نہیں ہو سکتی, تمہارے پیدا ہونے سے پہلے یہ موجود تھی, یہ کرہ ارض انسان کے اس زمین پہ آنے سے پہلے موجود تھا, تم پیدا ہوئے تو اس کے بعد تم نے کہا کہ یہ ہم اس کے مالک ہیں, یعنی اس چیز کے مالک جو تمہاری پیدائش سے پہلے موجود تھی. کیسے مالک ہو گئے بھی؟ کسی جہت سے بھی کوئی چیز خریدی جاتی ہے تو اس کا کوئی مالک بن سکتا ہے, چلیے چرائی جاتی صحیح, کہتے ہیں وراثت میں لی اس سے یہی لگے کہ یہ تو بتاؤ کہ جو چیز تم سے پہلے موجود تھی, مالک بننے کے لیے جو شرطیں ہوتی ہیں ان میں کوئی شرط بھی پوری نہیں ہو سکتی اس پہ, اور موجود اس لیے تھی کہ جو یہاں ہم نے پیدا کرنے ہیں جاندار, ان کے زندہ رہنے کے لیے پرورش کا سامان دے. ہم خالق ہی نہیں تھے کہ پیدا تو ہم کر دیتے اور پھر ان سے کہتے کہ جاؤ میاں اپنا رزق آپ تلاش کرو, اور رزق کے سامان جو تھے وہ ہم پیدا نہ کرتے. کہتا بتاؤ تو صحیح کہ خالقیت جو تھی کتنا ظلم ہوتا اگر ربوبیت اس کے ساتھ نہ ہوتی, تو
हम तो रहम मादर के अंदर बच्चे की परवरिश का इंतजाम करके फिर उस बच्चे की इब्तदा करते हैं वहां, और जब वो तरीके नश्वनुमा जो रहम के अंदर होता है वो एक दर्जे पे पहुंच के वो खत्म होता है, बच्चे ने पैदा होना होता है। पैदाइश से एक दिन पहले भी मां की छातियों में दूध नहीं होता, वो अंदर मां के खून से ही परवरिश पा रहा होता है। परवरिश पाने का तरीका आप सोचिए वो कितना मुख्तलिफ होता है इससे। जो ही वो पैदा होता है सामान्य नश्वनुमा उसका परवरिश का सामान दूध के चश्मों की शक्ल के अंदर मौजूद होता है उसकी पैदाइश के साथ ही। ये कौन सी फैक्ट्री अंदर है, कौन सा उसका मैनेजर है जो सारे इंतजाम कर रहा है। कहा ये पेशवा उफ्तादा चीजें तुम्हें नजर आती हैं क्योंकि मौजूद हैं तुम्हारे सामने, वरना एक एक कदम के अंदर तुम महवे हैरत रह जाओगे होता कैसे है ये। और फिर जो मैंने कई दफा ये मिसाल दी है, कुरान ने मिसाल दी है कि जू जू बच्चे के अंदर हजम की कुव्वत ज्यादा होती चली जाती है, माँ के दूध में वो जो पानी का मिकदार है वो कम होता चला जाता है, दोहनीयत जिसे उसे कहते हैं वो ज्यादा होती चली जाती है। कहते हैं दूध गाढ़ा होता चला जाता है, वो गाढ़ा क्या माने होता है। ये मैं अर्ज किया करता हूं पहले भी कि ये जो अब दूध के डिब्बे आते हैं उन डिब्बों के बाहर वो उन्होंने चाट दिया हुआ होता है, पहले महीने के बच्चे के लिए इतनी चमची इसकी और इतना पानी, वो बहुत पतला होता है, दूसरे महीने के लिए पानी कम दूध जरा ज्यादा, फिर आगे फिर वो चाट जो होता है वो इन्होंने माँ के दूध का तजिया करके वो चाट बनाया हुआ होता है। साइंस फॉलो कर रही होती है उस इंतजाम को, और जो ही बच्चे में दूसरी चीजें खाने के लिए कुव्वत होती है हाजमे की, ये चश्मे बंद हो जाते हैं कि अब इधर आओ। कहा ये सारी चीजें तुम देखते हो, इससे तो तुम इनकार नहीं करते। तो एक तो कुरान ये मिसाल दिया कर, दूसरी मिसाल होती है ये खेती की। खेती की मिसाल दो तरीकों से वो देखता, एक तो ये कि तुम जमीन के मालिक बन के दूसरों को इससे मोहताज कैसे कर सकते हो। हमने जमीन को पैदा किया तमाम इंसानों की परवरिश के लिए, क्या हक हासिल है किसी एक इंसान को कि वो दायरा खींच ले जमीन के ऊपर, वो कहे ये मेरी जमीन है। अरे तेरी जमीन कैसे हो गई है, और दूसरे इससे फिर महरूम है। जमीन पड़ी हुई तो कुछ देती नहीं, इसमें तो काश्त करनी पड़ती है, फिर दूसरे इंसानों को तुम अपना गुलाम बनाते हो और कहते हो कि चलाओ हाल तुम इसके, करो खेती इसके ऊपर। साल भर मेहनत की कमाई उनकी, पसीना नुचड़ जाता है उन गरीबों का, और उसके बाद वो आधी कम अज कम आधी उसमें से फसल जो है तुम्हारे घर पहुंच जाती है। किस बिना पर, कि उस जमीन के ऊपर लकीर तुमने बनवा ली थी, पटवारी के कागज में मिल्कियत के खाने में तुम्हारा नाम लिखा हुआ। बस ये हक, कहा कि ये तुम्हें हक कैसे हासिल हो गया। और काश्त करने वाले के मुतल्लक भी कहा कि जरा सोचो तो सही। ये जो आगे आयात आ रही हैं ये मईशत या इकोनॉमी के ज़िमन में भी बड़ी अहम है। ये जमीन खुदा की, अब आए काश्त करने वाला। कुरान का निजाम ये है, मैं पहले अर्ज कर दूं कि मुआवजा या सिला मेहनत का है, सरमाए का नहीं। जमीन पे लकीर खींच के तुम उस फसल के मालिक नहीं बन सकते। पहले तो जमीन ही तुम्हारी नहीं, वो खुदा की है। अब आ जाइए उसमें, जब फसल का जो कारोबार है, काश्तकारी जिसे कहते हैं, कहा आओ देखो तो सही उसमें तुम्हारा हिस्सा कितना होता है। और यूं ऐसे बात करता है कुरान जैसे दो बिजनेस वाले आपस में मुश्तरक बिजनेस करें और कहें कि देखो भाई तुम्हारा कितना इसमें इन्वेस्ट किया हुआ हुआ, हमारा कितना है। तो कहा कि ये करते हो ना कि जिस हद तक जिसका इन्वेस्टमेंट होती है उतना ही उसको उसमें से मुनाफा मिलता है, सारा तो नहीं ले जाता ना वो। कहा आइए इस कारोबार के ऊपर जरा ध्यान तो दीजिए।
अफराया तुम मा तहरसून, ये जो तुम खेती बाड़ी करते हो, काश्त करते हो, कभी इस पे तुमने गौर किया है? अंतुम तज़रऊनहु अम नहनु ज़ारिऊन, तुम तो सिर्फ उसमें हल चला के जमीन को हमवार करके एक दाना उसके अंदर डाल देते हो, इससे आगे तुम्हारे इख्तियार में ही नहीं होता कि उस दाने में से कोंपल फूटे। कर लो जितनी कोशिश करना चाहते हो, जो जी में आए कर लो। बताओ ये जो फसल उगनी है उसमें तुम्हारा इतना हिस्सा है कि तुमने जमीन को हमवार किया है और उसके अंदर एक दाना डाल दिया है, ये तुम्हारी मेहनत। दाने में से कोंपल, कोंपल में से पौधा, पौधे में से फसल, कर सकते हो तुम? ये कौन करता है? हम ना नजारे हूं, तुम करते हो या ये हमारे कानून के मुताबिक ये कुछ होता है? लाओ नशाओ लजालना हो हुतामन फजल तुम तफक का हूना इन्ना लमुगरमूना बल नहनो महरूमूना। लगी अगर ये निजाम हमारा ना रहा है दाने को फसल में तब्दील करने का, या कभी हंगामी तौर पे ऐसा हो जाए कि बारिश ही वक्त के ऊपर नहीं होती ही, लू चलती है, तो एक दाने से 700 दाने बनने तो एक तरफ रहे, वो जो तुमने बीज डाला है वो भी जाया हो जाता है, और तुम माथा पकड़ के बैठ जाते हो कि हमारी मेहनत भी गई, हमारी बीज भी गया। कहा कि उस तुम्हारे बीज को इस तरह के फसल के अंदर तब्दील किसने किया है? अफरायतुम अल्लज़ी तशरबून अअंतुम अनज़लतुमूहु मिनल मुज़्ने अम नहनुल मुनज़िलून फलाउ नशाउ जअलनाहु उजाजन फलौला तशकुरून। कहता है अब इसके बाद जमीन में तो डाल दिया तुमने इसे, अब पानी की जरूरत है, बारिश की जरूरत है, वो बारिश की शक्ल में हो या नहरों की शक्ल में हो, नहरों की शक्ल का पानी भी इब्तदान वो बर्फ की शक्ल में पहाड़ों पे होता है, बहरहाल वो इंसान का पैदा करदा नहीं होता है। कहा ये भी छोड़ो कि तुम्हारा पैदा करदा नहीं है, जरा गौर करो कि ये बादलों से बारिश जो बरसते है, समुंदर का पानी, यानी सारी दुनिया में गालबन 1/5 हिस्सा खुश्की है, समुंदर ही समुंदर है, लेकिन वो पानी ये है कि एक घूंट पानी पी नहीं सकते। पानी में जिंदगी होती है, और समुंदर का पानी जो इस कदर ला इंतहा मिकदार में है वो मर्ग आफरी होता है, वो एक नज़म हुआ करती थी, वाटर वाटर एवरीवेयर नॉट ए ड्रॉप टू ड्रिंक। कहा उस पानी की ये कैफियत है, एक डोल उस पानी का खेती में डाल दीजिए जल के खराक हो जाती। कहता जरा इंतजाम हमारा सोचो तो सही। एक दफा मैंने कुरान के बयान कर दिया इस इंतजाम की तश्कील, फिर क्योंकि बात आ गई है सामने, समुंदर में ये पानी पीने के लिए ये तमाम हमारे यहाँ का अरब के ममालिक या खलीज फारस वगैरह वाले जो है उनके यहाँ बहुत कमी है पीने वाले पानी की, बहुत कमी है। समुंदर के किनारे पे वो मुल्क वाकया एक घूंट पी नहीं सकते, उन्हें पीने के लिए डिस्टिल करना पड़ता है पानी समुंदर का, कशीद करना जिसे कहते हैं, उसमें से वो जो खारी चीजें हैं, खारी मादे हैं, उनको अलग करके पीने के काबिल बनाना है पानी। वो जो इब्तदा उन्होंने की है इससे तजर्बे वगैरह की, वो इतना महंगा पड़ता है कि वो मैंने भी देखा वहां जो उम्रा करने गया था, वो एक बोतल थी पानी की, ज्यादा से ज्यादा 3 गिलास उसमें से निकलते थे, 10 रुपए में मिलती थी, 3 रुपए में एक गिलास होता था। मैं अपनी तेह मार लेंदा सा तो गिलास नहीं सी पीता, 3 रुपए ये हो पै जान के तेर ते। वो कशीद करने का है, वो कहते था वो इतनी कॉस्ट आती है उसके ऊपर कि इससे कम देने में हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते। एक गिलास पानी का पीने के लिए उसी समुंदर का पानी,
उसको इस काबिल बनाना। और खेती में देने के लिए पानी तो बहुत ज्यादा चाहिए, अगर कशीद करके पानी खेती को दिया जाए और उससे फसल हो तो सारे मुल्क की दौलत गेहूं उगाने पर सर्फ हो जाए। कहा ये चीजें पेशवा उफ्तादा हैं, तुम चलते फिरते रहते हो गौर नहीं कभी कर दे, सोचो तो सही। समुंदर का पानी खेती को चाहिए ऐसा जैसे डिस्टिल्ड वाटर होता है कशीद किया हुआ। डिस्टिलेशन की कैफियत यह है कि एक गिलास पानी कशीद करने के ऊपर, वो कहते थे जी हम ये कॉस्ट के ऊपर नहीं देते, हम अपनी तरफ से सब्सिडाइज भी करते हैं, यानी वो 3 रुपए में पड़ता नहीं था उनको, पता नहीं 10 रुपए में गिलास पड़ता है। कहता ये तो कैफियत है तुम्हारी, इस पानी को कशीद करो, हमारी कैफियत क्या ये है। उसी समुंदर के ऊपर सूरज की हरारत, उससे एवेपोरेशन होती है, डिस्टिलेशन का प्रोसेस शुरू हो गया। कशीद का प्रोसेस यही होता है कि पानी के नीचे आग लाते हैं, उसमें से भाप उगती है। पानी में यह खसूसियत रखी है कि जब वो कशीद किया जाए तो जो उसके अंदर घुले हुए मादे होते हैं डिजॉल्व, वो नीचे रह जाते हैं, खालिस पानी जो है वो भाप बन के ऊपर उड़ता है। यही है वो मशीनरी जो उन्होंने लगा रखी है जिससे वो 10 रुपए में बोतल या गिलास मिलता है। कहा सोचो तो सही कि इतना बड़ा समुंदर, उसी में से पानी कशीद करना है, इतनी बड़ी बड़ी भट्टियां चाहिए, हमने एक भट्टी लगा रखी है और वो ऊपर है, वो उसकी किरणें समुंदर में जितना खारी चीजें होती हैं वो समुंदर में छोड़ देता है, और वो किरणें कशीर शुदा पानी के डोल भर भर के ऊपर ले जाती। अगर वो ऊपर जाके पानी की शक्ल में हो तो वहां से नीचे से जाए वहीं आके फिर पानी की बरस जाए, वो समुंदर का पानी समुंदर में रहे। लगा वहां ये पानी की शक्ल में नहीं रखा जाता, भाप की शक्ल में रखता है, जिसे बादल कहते हो तुम। फिर अगर वो उसी मकाम के ऊपर बादल रहे तो फिर भी वो तो पानी के ऊपर रहा। कहता फिर हम हवाएं चलाते हैं जो उस बादल को धकेले हुए लिए चली जाती हैं, चला जाता है बारिश को देखते जैसे उठता है, और फिर हमारा इंतजाम है कि जिस मकाम के ऊपर पानी बरसना होता है वहां ठंड पैदा कर दीजिए, उस ठंडक की वजह से पानी वो बादल भारी होता है, भारी होने के बाद फिर वो पानी की शक्ल में तब्दील होता है। अब वो समुंदर का खारी पानी, ये जो इंतजाम है वाटर सप्लाई का, इसकी रूह से वो कशीद शुदा पानी तुम्हारे जमीन पे गिरता है, इससे फसल उगती है। फरमाइए हजूर, कहते हैं कुरान, फरमाइए कि ये जो पानी बरसा है इसमें जनाब का कितना हिस्सा है और हमारा कितना हिस्सा है। इतने ही प्रोसेस में आप देखिए कि पहली चीज तो ये कि इस बिजनेस का जो बेस है जमीन, वो हमारी तुम्हारी नहीं है। दाना एक डाला तुमने, पानी ना हो तो वो भी वैसे का वैसा पड़ा रहे, सड़ जाए गल जाए। पानी चाहिए इसको मुकद्दर कशीद शुदा, मुकद्दर नहीं वो कशीद शुदा ही होता है, वो तो फिल्ट्रेशन होती है जिसे तकदीर कहते हैं, मुकद्दर कशीद शुदा पानी चाहिए, डिस्टिल्ड वाटर इतनी मिकदार में चाहिए। फिर अगर वो एक ही वक्त में बरस जाए सारा तो फिर भी नहीं खेती होती, वो बाकी जो होता है, हम जो पहाड़ों पे रिजर्वायर बना रखे हैं वहां वो बर्फ की शक्ल में जमा रहता है, गर्मियों में वहां से वो बर्फ को हम पिघलाते हैं, फिर वो पानी की शक्ल में तुम्हारे घरों के आगे से गुजरता चला जाता है, खेतियों के पास से गुजरता चला जाता है। लीजिए सारा साल कशीर शुदा पानी इस तरह से तुम्हारे आगे से गुजरता चला जाता है। फरमाइए जनाब आपका कितना हिस्सा है इसमें, हमारा कितना हिस्सा, कारोबार कर रहा है। बड़ा अजीब है अंदाज समझाने का, कहने लगा जिंदगी आगे पानी से आगे चलिए तो फिर ये आग के ऊपर जिंदगी है तुम्हारी, करारत है। अफर आया तुम नारल्ला थी तू रू ना हा अंतुम अनशा तुम शजरत हा अम नहनुल मुनशेऊन। क्या बात है, कहता ये आग कहां से पैदा होती, दरख्तों की शाखें सब्ज होती, सब्ज शाखें जो हैं कभी उनमें आग होती है,
वो जो गालिब ने कहा था ना कि शोला खस्म जैसे खून रग में नेहा हो जाएगा, क्या तशबीह थी। वो कहता है कि इस सबल शाखों के अंदर आग के अंगारे हमने रख दिए होते हैं भर के, जब तक जरूरत होती है वो सब्ज रहती है, उसके बाद फिर वो ईंधन बन जाती है, उसी सब्ज शाखों से आग निकलने लग जाती है। कहिए ये स्कीम तुम्हारी पैदा करता है या हमारी पैदा करता है? कहा आओ अब हिसाब करें। नहनो जल ना हतरता हूं, कहा जो कुछ हमने इस वक्त तक कहा है वो इसलिए है कि तुम गौर व फिक्र करके सोच लो और एक नतीजे पर पहुंचने की कोशिश करो। तस्करा इसको कहते हैं, किसी चीज को सामने रखिए, उसके ऊपर गौर व फिक्र कीजिए, जैसे सवाल हल करते हैं हिसाब का, और उसके बाद एक नतीजे के ऊपर पहुंचो। कहा यह है ये सारा प्रोसेस, सारा ये निजाम खेती बाड़ी का, जिसके तुम अपने आप को पूरे वहद ला शरीक मालिक समझते हो पूरी फसल का, हमारी है। और इसमें कहता है कि दयानतदार बिजनेसमैन की तरह हिसाब करो आकर, हम धांधली नहीं करना चाहते, हम तुम्हारा कुछ नहीं छीनना चाहते, ईमानदारी से अल्लाह दी सौं खा के तुझे आप करो दसो कि इसमें तुम्हारा कितना है हमारा कितना है, जो तुम्हारा है तुम ले लो, जो हमारा है हमें दे दो। ना लेंदा बोले ना देंदा बोले, ईमानदारी ना। कहा तुम कहोगे कि जी ठीक है साहब कर दिया हमने, इसमें से अपना ले लिया, ये जो बाकी इतना बचा हुआ वो तो शायद 90% होगा, तो आपको कहां दें, आप तो ये बात टेलीफोन पे कर रहे हैं सामने आते ही नहीं, कहां दें इसको। अजीजा ने मन ने एक फिक्र, मतान लिल मुकबीन, ये भूखों को दे दो हमें पहुंच जाएगा, पहुंच जाएगा हम तक। अजीजा ने मन सारा निजाम मईशत का जो है आपका इकोनॉमिक सिस्टम एक मिसाल में हल करके रख दी। लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, तुम अपनी मेहनत के हकदार थे, हम उनमें उसमें से एक दाना भी नहीं लेना चाहते, लेकिन ये तुम्हारी भी ज्यादती होगी ना, जो हमारा जो हिस्सा है उसमें से ले जाओ अपने घर में, हमारा हिस्सा हमें दे दो। और मैंने जैसा अर्ज किया है, बात तो यह है जो आखिर में एक लफ्ज में कह दी, वहीं छोड़ देता अगर तो फिर यह भी चीज होती कि साहब फिर ठीक है, वो जो कहता है कुरान के ये मजहबी पेशवाओं की सूरत यह है कि वो हिस्से लगाते हैं, वो कहते हैं कि जी ये हमारा सही, ये आपके मुर्दों तक पहुंचाने का सही, और ये अल्लाह वास्ते का कहते हैं कि अपने वाला भी ले जाते हैं, जिसे अल्लाह वास्ते कहते हैं वो भी ले जाते हैं, हमारा सही, ये आपके मुर्दों तक पहुंचाने का सही, और ये अल्लाह वास्ते का कहते हैं कि अपने वाला भी ले जाते हैं, जिसे अल्लाह वास्ते कहते हैं वो भी ले जाते हैं। ना तो बात ठीक है, वो कहे कि वो अल्लाह हो सामने तो उसको हम देना, एक लफ्ज में सारा इकोनॉमिक सिस्टम बता दिया, कोई ज्यादती नहीं, कोई जुल्म नहीं, धांधली नहीं, इस्तेहलाल इस्तेसाल नहीं, एक्सप्लाइटेशन नहीं, दूसरे की मेहनत से एक पाए नहीं हम लेना चाहते, हमारा जो हिस्सा है वो तो देना पड़ेगा। और ये जो एतराज होगा कि किसे दे, आप तो सामने नहीं है, मता लिल मुकवीन, इकबाल ने यही जो आयतें हैं ना चार पांच अल अर्जु लिल्लाह के उनवान से इन आयतों का यूं कहिए कि तर्जमा किया है बड़ा खूबसूरत, अल अर्जु लिल्लाह, जमीन खुदा की मिल्कियत, पालता है बीज को मिट्टी की तारीकी में कौन, कौन दरियाओं की मौजों से उठाता है सहाव,
कान लाया खींच कर पच्छम से बादे सागार, खाक ये किसकी है, किसका है ये नूरे आफ्ताब, किसने भर दी मोतियों से खोशाए गंदम की जेब, मौसमों को किसने सिखलाए, मौसमों को किसने सिखलाए ये हुए इनकलाब। दे खुदाया गांव के मालिक जो बने फिरते हो, दे खुदाया ये जमीन तेरी नहीं, तेरी नहीं, तेरे आबा की नहीं, तेरी नहीं, मेरी नहीं, अल्लाह रज़ुलिल्लाह। ये है अजीजा ने मन माशी निजाम आपका, बैठा रहे हैं आप कमीशनों के कमीशन पे, कमेटियों पे कमेटियों, काय के लिए बैठा रहे हैं कि दूसरे की मेहनत के एक्सप्लॉयटेशन को जायज किस तरह करार दिया जाए। ये तरीके होते हैं इकोनॉमिक्स। सूद नहीं, इकोनॉमिक सिस्टम की कमेटियां बैठाई उन्होंने, कहा बड़ा आसान है, इसको मुनाफा कहिए, बिल्कुल ठीक है। कहा ये बिजनेस में मेहनत वो करता है सारा कुछ, ये कुछ पैसे इन्वेस्ट करता है, मुनाफा आता है उसके पास चला जाता है उसके घर, बगैर मेहनत के। बुनियाद है लैसा इलिन इंसान इल्ला मासा, मुआवजा मेहनत का है, कुरान का बुनियाद है, ये माशी निजाम का की बुनियाद ये है। वो मेहनत नहीं कर रहा, मेहनत ये कर रहा है, मुआवजा अपने सरमाए का ले रहा है, मेहनत का नहीं ले रहा है, घर पहुंच रहा है। क्या किया ये जो कमीशन बैठा था, इसने कहा जी कि इसका नाम आप मजारबत रख लीजिए, चलो मामला खत्म हो गया, बिल्कुल जायज हलाल। उन्होंने कहा कि जी ये खेती बाड़ी का निजाम है, इसके अंदर वाकई ये तो कुरान ये कह रहा है ना, जमीन तुम्हारी तुम्हारे बाप की नहीं है, इसमें जितना प्रोसेस हो रहा है वो सारे का सारा तुम सिर्फ मेहनत करते हो, बाकी सारा हमारा है। ये किस तरह से जिस जिम्मेदार जो जमीन का मालिक बना बैठा है वो किस तरह ले जाता है। उन्होंने कहा कि ये ठीक है, ये ऐसे तो नहीं लिया जा सकता, इसको मुजारियत कहते हैं और वो जायज है। असमाउन सब मैं तो मुहा अंतुम व आबाओकुम, कुछ नाम हैं कुछ तुम्हारे बाप दादा ने रख लिए थे जो तुम कुछ रख लेते हो और नाजायज को जायज बनाते चले जाते। कहा एक तो ये बताइए कि जो खुश्क दाने को इस तरह से खेती में तब्दील कर सकता है जिसका कानून, इतना सा जर्रा है वो जिससे नाचीज कहिए, एक दरख्त जिससे बनता है, ये तो छोटी छोटी खेती की बात है, ये इतने इतने बड़े पेड़ जो बनते हैं अजीजा ने मन, वो मैं कहा करता हूँ कि ये बड़का दरख्त कहीं जाके देखिए, या इधर हमारे यहाँ तो वो छोटे छोटे होते हैं, यूपी इंडिया में ऐसे ऐसे बड़ के दरख्त जिनके नीचे काफलों के काफले साये में बैठते हैं वहां से। वो कहा तुमने सोचा है कि ये बड़ का दरख्त किस चीज से पैदा हुआ था, वो बड़ के अंदर जो गोली लगते हैं ना, एक दरख्त के अंदर वो लाखों की तादाद में होती है और एक गुलर के अंदर हजारहा की तादाद में खशखाश के दाने के बराबर वो चीज, उसमें के एक जो होता है जी उससे ये बड़ का दरख्त बना हुआ होता। कहा कि ये जो हमारा तख्लीकी निजाम है इस पे गौर करो तो मालूम हो जाएगा कि कुछ मुश्किल नहीं हमारे लिए कि हम इस मरने के बाद तुम जो जिंदगी कहते हो ये जिंदगी चलती रहे। और दूसरा निजाम उसी मिसाल में, दूसरी चीज निजाम मईशत की, रिज़्क की मिसाल के परवरिश के लिए ये जो कुछ हमने किया है काहे के लिए। दूसरी आप इस तफसील देखना चाहें फिर वो बीच में से जो मैं नहीं चाह करता वो मैं और मेरी आ जाता है, निजाम रबूबियत जो किताब है मेरी उसे आप देखिएगा, कुरान करीम का जितना निजाम उसने ये दिया है वो सारा उसके अंदर आ गया हुआ है। फिर मैं अर्ज करूं वो निजाम क्या है, निजाम ये है जिसे इस्लामी निजाम आप कहते हैं, उसका फरीजा ये है कि ममलकत के तमाम अफराद की सामान नशोनमा या बुनियादी जरूरियात जिंदगी बहम पहुंचाना उस निजाम का जिम्मा होता है। पहली बात यह समझ लीजिए कि
किसी निज़ाम को इस्लामी उस वक्त कहा जाएगा जब वो ये जिम्मेदारी कबूल करे जो हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस बस्ती में एक फर्द भी रात को भूखा सो जाए उस बस्ती से खुदा की हिफाजत की जिम्मेदारी खत्म हो जाती है। और वही जो हजरत उमर का कौल तो दोहराए चले जा रहे हैं हम कि जो उन्होंने कहा था कि कोई एक इंसान तो एक तरफ अगर दजला के किनारे यानी वो मक्के से मदीने से इतनी दूर के फासले पे भी दजला के किनारे पे भी कोई कुत्ता भूख से मर जाए तो उमर से उसकी भी बात पुरस होगी। ये जिम्मेदारी लेता है वो निज़ाम, तो अब वो ये जिम्मेदारी पूरी कैसे करता है? वो कहता ये है कि हर शख्स जो भी काम उसके जिम्मे लगे या वो करने के काबिल है वो पूरी मेहनत करे, मेहनत से वो काम करे, उसमें से उसकी ज़रूरियात और उसके बच्चों की ज़रूरियात जो है वो पूरी करने के लिए ख्वा वो खुद रख ले या वो निज़ाम के सुपुर्द कर दे, दोनों सूरतें ये है। कुलिल अफ़व भी है कि अपनी ज़रूरत के मुताबिक रख के बाकी जितना जायद है वो उस निज़ाम के हवाले कर दे ताकि वो उन लोगों की ज़रूरतें पूरी करे जो खुद अपनी मेहनत से ज़रूरत पूरी करने के काबिल नहीं है। ये है जी सारा निज़ाम। ना दौलत किसे किसी के पास ज़ायदा ज़रूरत रह सकती, काहे के लिए रहेगी जी वो दौलत? उस दौलत ने तो पैदा ही कुछ नहीं करना। कर्जा किसी को दे के उससे सूद नहीं ले सकता, कारोबार में इन्वेस्ट करके मुनाफे में हिस्सा नहीं ले सकता, ज़मीन खरीद कर पैदावार का हिस्सा नहीं ले सकता, तो ये दर्द सर काहे के लिए मोल लेगा? रुपया पड़ा हुआ तो नहीं बच्चे देता, वो तो किसी को मेहनत करने के लिए दिया जाता है तो उसकी मेहनत का मुआवजा होता है जो आप ले रहे हो। वो कहता है कि ये जितना ज़्यादा ज़रूरत है वो उस निज़ाम के हवाले कीजिए ताकि वो इससे तमाम ज़रूरतमंदों की ज़रूरतें पूरी करे। बुनियादी तौर पर ये ज़मीन का इंतज़ाम जो है, जैसा मैंने अर्ज़ किया, इसकी कुरान ने ज्यादा मिसाल दी है कि ये बात उस दौर के मुखातिब कौम से की समझ में आ सकती थी। इंडस्ट्रियलाइजेशन अभी वहाँ हुई नहीं थी, तो ज़मीन वाली बात जो है वो तो फिर भी कुछ कम जुल्म होता है, वो तो खैर पसीना ही निचोड़ते थे, ये तो खून निचोड़ लेती है। ये निज़ाम करखंदारी का सरमायादाराना निज़ाम है, ये तो पूछो नहीं कि क्या करता है। ये ज़मीनी के मुतल्लक में 80/25 से कही है, फल यंजुरिल इंसानो इला तआम ही, कहा ये जो रोटी तुम्हारे सामने आ गई है, लुकमा तोड़ा है, मुंह में डालने से पहले एक मिनट के लिए ठहर दो जरा, कहा सोचो कि ये किस तरह से रोटी का टुकड़ा बना है, ये सोचो कि इसमें फिर वही बात, हमारा कितना हिस्सा है और तुम्हारा कितना है। इन्ना सबब नल मा असब, पहली चीज तो यही कि ये पानी जिसके ऊपर दारो मदार था हमने वो पानी बरसाया, तुमने नहीं बरसाया। सुम्मा शकक नल अर्द शक्कन, फिर जमीन में ये सलाहियत रखी कि वो फट जाए और वो बीज जो है वो कोंपल की शक्ल में ऊपर आ जाए। हम बतना फीहा हब्बम व इनबम व कस्बन व जैतूनन व नखलन व हदाय का गुलबन व फाकियतन व अबन, फिर उसमें से ये अजनास गेहूँ दाले मेवे फल दरख्तों के खजूरें, ये सब चीज़ें फिर उससे पैदा हुई, उस बीज से पानी जो पड़ा है ना, तो उससे ये सब कुछ पैदा हुई। ये सारा कुछ काहे के लिए है? ये थी वो चीज़ जो थी वहाँ, कहा था कि भूखों को दे दो, मतअल्लकुम वाले अनआमकुम, तुम्हारे लिए सामान्य जिंदगी, तुम्हारे माल मवैशी के लिए सामान्य जिंदगी, सारे इंसानों को इसमें मुखातब किया गया है। मैंने पहले भी अर्ज किया था फिर दोहरा दूं, क्योंकि ये जो निज़ाम मईशत है उसमें ये लफ्ज कुरान ने जो इस्तेमाल किया है, एक लफ्ज के अंदर पूरा निज़ाम आ गया हुआ है। मैंने पहले भी आया था किसी दर्स में, ये मता का लफ्ज आया है जहां भी कुछ का, मता अल्लाह को, मता अल्लाह
हमारे यहाँ तो मता जो है साधो सामान और पंजाबी तो माल मता कहते हैं, यह मता ही होंगे जिन्होंने मता कहते हैं माल मता। मता अजीब चीज है आप समझाने के लिए। उस जमाने का मुसाफिर आज का नहीं है कि वो मुसाफिर चलता है तो पूरी एक गाड़ी की गाड़ी भर लेता है सामान। पैदल मुसाफिर चलने वाला, रेगिस्तान में चलने वाला मुसाफिर होता था। रास्ते में भी उसके यहाँ ना कोई रेस्टोरेंट होते थे ना कोई होटल होता था। अपने साथ उसने कुछ सामान लेके चलना होता था जो रास्ते में उसके काम आए। एक छोटा सा कुछ खुरगीना सा, उसमें कुछ सत्तू कुछ खजूरे, एक लोटा, उसके साथ पानी वो डोरी रस्सी, वो बड़ी जरूरी चीज थी, एक लकड़ी लठ या हथौड़ी या वो कुल्हाड़ी जैसी चीज, दो कपड़े। ये जो ज्यादा सफर था सामान सफर वो मता होता था, इसको मता कहते थे। और उसके लिए वो कहते थे कि कोई मुसाफिर ऐसा पागल नहीं होता कि वो जरूरत से ज्यादा चीज अपने पास लाद के रख ले, कभी दो लोटे लेकर नहीं चलेगा, वो तो बोझ हो जाएगा ना। जितना लंबा सफर है उसके मुताबिक ही सत्तू या खजूरें लेके चलेगा, एक बोरी नहीं भर के ले जाएगा साथ। तो वो मता होता था कि जितना सफर लंबा है उसके लिए जो बुनियादी जरूरत है वो साथ रखे, उससे कम नहीं कि रास्ते खत्म हो जाएगा तो मर जाएगा, जायद उससे जो है वो तो बोझ है। इतना ही लेगा जितना उसकी जरूरत के लिए काफी हो। वो अगरचे वो जौक के शेर में शेरियत तो होती नहीं, लेकिन बहरहाल उसमें कुछ वाज होता है। क्यों इतना ग्राम बार है जो ज्यादे सफर भी है राह रवे मुल्क के आदम उठ नहीं सकता। कोई मुसाफिर उस किस्म का जिसने अपने कंधे पे लाद के सामान ले जाना हो सफर का, वो ज्यादा जरूरत लेके ही नहीं चलेगा, और काम अगर है जरूरत से तो रास्ते में मर जाएगा। इतना सामान के जिसे वो जरूरत अपने साथ जरूर लेके चले और वो रास्ते में खत्म ना हो, इतने को मता कहते थे। कुरान ने जहां भी रिजक कहा है उसे कहा है मता उन लकुन, ऐ हयात के ज्यादा रवान हयात के मुसाफिरों, तुम्हारे लिए इतना ही जरूरी है जितना एक मुसाफिर के लिए ज्यादा सफर जरूरी होता है। क्यों उससे ज्यादा लाद के रखते हो अपने पास बोझ। ये जो करोड़ों का बैंक बैलेंस छोड़ते आते हैं मरते वक्त, मरते क्या हमने तो देखा है, मरने से पहले भी उनके हिस्से में जो एक मजदूर खाता है उससे भी दसवां हिस्सा वो खा सकता, सेहतें खराब हो गई होती हैं। मैंने करोड़पतियों को देखा है जिंदगी के आखिरी दिनों के अंदर, किसी की मिसाल मैं क्यों दूं, खाने का वक्त आया तो वो हमारे यहाँ फुलके का पर्दा होता है ना पिछला, उनका भी वो और उसका भी पर्दा, और वो मूंग की दाल का शोरबा, शोरबा गया वो पानी, वो ये खा रहा था। ये तो जिंदगी के आखिरी दिनों में है, और जब खत्म हो जाना है तो ये भी नहीं खा रहना। कहा इतना लो जो मता अन लगूं, ये जो बाकी सारे का सारा है ये तुम्हारा मता तो नहीं है ना, तुम्हारे सफर में काम नहीं आया। तो ये जो निजाम है कि मता मुसाफिर को दिया जाए, एक तो हर इंसान को इस दुनिया के सफर में मुसाफिर की हैसियत उसको दे दी, क्या बात है, मुकीम नहीं है ये मुसाफिर है। मुसाफिर को ज्यादा सफर की जरूरत होती है, इतना हर एक को मिलना चाहिए, और ज्यादा सफर से ज्यादा उठाना उसने कहा हमाकत है, इसकी इजाजत नहीं होनी चाहिए। मता लकुम वाले अनआमकुम, तुम्हारे और तुम्हारे माल मवेशियों के लिए मता है। कहा यह है जितना चाहिए तुम्हें, और आगे है फसब्बे बिस्मे रब्बिकल अजीम। हमारे यहां तो मैंने अर्ज किया ना कि बस वो तर्जमे जो हुए हैं उससे कुछ पता नहीं चलता। ये कुछ कहने के बाद आगे ये तर्जमे हमारे यहां है, अपने रब अजमत वाले के नाम की तस्बीह कर है, वो गल की बड़ी
यानी क्या कुछ कहता चला आ रहा है, आगे जाके कह रहा है कि छाडे सारे धंधे जिन्हें आ गए ने, तो तस्वीर पढ़ ले अपने रब अजीम की तस्वीर कर। सबहा के माने होता है किसी मकसद के असूल के लिए इंतहाई कोशिश करना, वो जो इंतहाई रफ्तार होती है घोड़े की, वो इस तरह से जो चलता है दरपट, उसको कहते हैं तस्बीह। ये तैराक जो पूरे हाथ से जिस तरह से तैरता है, इसको कहते हैं तस्बीह। इंतहाई जितनी भी कोशिश तुम्हारी सरगर्दानी की हो सकती है वो ये कर सरगर्दागा। काहे के लिए कहा, ये रुबूबियत छोटे छोटे पैमाने के ऊपर तुम करते हो कि मेरी जरूरत, मेरे बच्चों की जरूरत। कहता हर शख्स यही करता है, ये तो कहने लगे जानवर भी करते हैं, हैवानात भी करते हैं। हैवान में और इंसान में फिर फर्क क्या हुआ, तुझ में और उनमें फर्क क्या हुआ। ये रबूबियत महदूद ना रख, रब्बे कल अजीम, अजीम रबूबियत जो वसत की है पूरे नौ इंसानी के लिए, उसके लिए कोशिश कर। गौर फरमाया, सारा फलसफा मईशत का बयान करके सामान रिज़्क का इंतजाम जो है उसको दोहरा के आखिर में कहा क्या, अपनी जात तक ये रबूबियत न रख। सब्बे बिस्म रब्बे कल अजीम, रब का लफ्ज गौर फरमाइए, जहां आएगा सामान नशोनुमा देने वाले उसके माने होंगे। खुदा ने जो रबूबियत आमा के लिए ये इंतजाम किया है, उसे बरूए कार लाने के लिए सरगर्दा हो, इंतहाई कोशिश कर। और उसके बाद ये है कि फिर जो हमने पहले बातें की हैं वो सारी कानून की हैं, कि उसके मुताबिक सब कुछ होता रहता है। हमारी खारजी कायनात में तो वो होता है क्योंकि हमारा कानून है, और उनको इसका इख्तियार नहीं कि वो उस कानून की खिलाफ वर्जी करें। आओ तुम्हें बताएं कि ये कायनात में हमारा कानून किस तरह से रूबा अमल होता है। ये अगली आयत में आएगा, सूरह वाकिया की आयत 74 तक हम आ गए, 75 से आइंदा लेंगे। रब्बना तकब्बर मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।